नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल गाइडर नंबर 1 पर। तो फ्रेंड्स, आरआरबी एनटीपीसी रिजल्ट जो विवाद था, तो उससे रिलेटेड मैं आप लोगों को एक अपडेट बताने जा रहा हूं जो अभी आई है। जैसे कि आप यहां पर देख पा रहे होंगे, सैटरडे 5 मार्च 2022 4:03 पर ये खबर आई है अभी। ये हिंदुस्तान की न्यूज़ है, जैसे आप ऊपर स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है कि आरआरबी एनटीपीसी रिजल्ट विवाद, रेल मंत्री ने कहा कि जल्द समाधान को अधिसूचित किया जाएगा। तो फ्रेंड्स, जो रेल मंत्री है उन्होंने बोला है कि जो समाधान है उसको जल्द अधिसूचित किया जाएगा। और आगे बताया गया है कि आगे की जो अपडेट मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ, जैसे यहाँ पर स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे आप। आरआरबी एनटीपीसी रिजल्ट विवाद, रेलवे भर्ती बोर्ड की नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी यानी कि एनटीपीसी परीक्षा में कथित अनियमितता को लेकर अभ्यर्थियों द्वारा की गई शिकायतों की जांच करने के लिए एक गठित उच्च अधिकार प्राप्त समिति द्वारा रिपोर्ट सौंपे जाने के एक दिन बाद शनिवार को रेल मंत्री अश्वनी वैष्णव ने कहा कि समाधान को जल्दी अधिसूचित किया जाएगा। और आगे लिखा हुआ है कि यहाँ पर समिति को 4 मार्च तक रिपोर्ट देने को कहा गया था। तो फ्रेंड, जो समिति थी उसको बोला गया था कि 4 मार्च को रिपोर्ट देनी है। और उत्तर प्रदेश और बिहार में रेल भर्ती बोर्ड यानी कि आरआरबी की एनटीपीसी परीक्षा 2021 को लेकर बड़े पैमाने पर विरोध प्रदर्शन हुए थे। तो फ्रेंड्स, आपको बता देते हैं कि अभी कुछ टाइम पहले, 1 महीना पहले, उत्तर प्रदेश और बिहार में रेलवे भर्ती बोर्ड की जो एनटीपीसी परीक्षा है उसको लेकर बड़े पैमाने पर विरोध प्रदर्शन हुए थे। और रेल मंत्री ने ट्वीट किया, यानी उस पर बताया कि उच्च अधिकार प्राप्त समिति को करीब 3 लाख अभिवेदन मिले हैं। मतलब कि 3 लाख अभिवेदन मिले हैं, शिकायतें मिली हैं, जिनका विश्लेषण कुछ ही दिन में कर लिया गया। और कुछ दिन में आरआरबी समाधान अधिसूचित करेंगे। तो फ्रेंड्स, कुछ ही दिन में आरआरबी समाधान अधिसूचित करेंगे। और आगे बताया गया कि सूत्रों ने बताया कि समाधान प्रदर्शनकारी उम्मीदवारों की मांग के अनुरूप संभवतः पूरी परीक्षा की समीक्षा होगी, यानी पूरी परीक्षा का विश्लेषण किया जाएगा और किसी तरह के बदलाव को आरआरबी द्वारा अधिसूचित करना होता है। उल्लेखनीय है कि पिछले महीने रेलवे ने प्रदर्शनों की वजह से परीक्षा स्थगित कर दी गई थी और शिकायतों की जो समीक्षा है उसके लिए एक समिति बनाई थी। तो फ्रेंड्स, शिकायतों के लिए समिति बनाई थी और पोस्टपोन कर दी गई थी, वो जो रेलवे ने प्रदर्शनों की वजह से परीक्षा स्थगित कर दी थी। तो आगे देखते हैं आगे क्या अपडेट है। लिखा हुआ है यहाँ पर, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, अभ्यर्थी अंतिम चयन के लिए 2 स्तरीय परीक्षा का यानी CBT-2 का विरोध कर रहे हैं और उनके साथ धोखा किए जाने का दावा कर रहे हैं, जिन्होंने 15 जनवरी के जारी कंप्यूटर आधारित परीक्षा दी और उत्तीर्ण किया। उल्लेखनीय है कि 2 से 6 स्तर के 35,000 पदों के लिए करीब 1.25 करोड़ उम्मीदवारों ने आवेदन किया और उम्मीदवारों का आरोप है कि परीक्षा का स्वरूप इस तरह से बनाया गया है जिससे उच्च शिक्षा वालों को भी लाभ मिले, जबकि पद के लिए कम अर्हता चाहिए, यानी कम योग्यता चाहिए। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की न्यूज़ जो मैंने आप लोगों को बता दी है। तो फ्रेंड्स, फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए और आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पर आरआरबी से जुड़ी आपको खबर मिलती रहेगी। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में।